نحمد و نصلي علی رسول الکریم ما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون واذا کالوہم او وزنوہم یخسرون علی یظن اولئک انہم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون لمحجوبون ثم إنهم لصالو الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. ابھی آپ نے سورہ مطففین کی آیت 1 سے 17 کی تلاوت سماعت فرمائی. بترتیب مصحف یہ 83 سو اور بترتیب نزول 86 سو سورہ ہے اور مدنی سورہ ہے. اس میں 36 آیتیں اور 1 رکوع ہے. پیش ہے ان آیتوں کا ترجمہ اور تفسیر تفسیر ابن کثیر سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویل للمطففین آیت 1. الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون آیت 2. واذا کالوہم او وزنوہم یخسرون آیت 3. الا یظن اولئک انہم مبعوثون آیت 4. لیوم عظیم آیت 5. یوم یقوم الناس لرب العالمین آیت 6. ترجمہ. میں اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا ہی مہربان بشفیق ہے. ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے لیے بڑی خرابی ہے کہ جب لوگوں سے ناپ کر لیتے ہیں تو پورا لیتے ہیں اور جب انہیں ناپ یا تول کر دیتے ہیں تو کم دیتے ہیں. کیا انہیں یقین نہیں کہ وہ ایک بڑے دن کے لیے زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے جس دن تمام لوگ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوں گے. یہ تھا ترجمہ سورہ مطففین کی آیت 1 سے 6 کا. تفسیر آیت 1 سے 3. ماپ تول میں کمی. جب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو مدینے والے ناپ تول میں بڑی گڑبڑیاں کیا کرتے تھے. اس آیت کے بعد انہوں نے ماپ تول ٹھیک کر دی. بلال بن طلق ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ سے بیان کرتے ہیں کہ مکے والے ناپ تول ٹھیک رکھتے ہیں. فرمایا کیوں نہ رکھیں جب اللہ کا فرمان ہے. سورہ اسراء کی آیت 35 میں فرمایا جب ناپو یا تولو تو انصاف مد نظر رکھو. سورہ انعام کی آیت 153 نے فرمایا انصاف سے ناپ تول میں برابر لیا دیا کرو. آیت سورہ رحمان کی آیت 9 میں فرمایا اور انصاف سے وزن ٹھیک رکھو اور تول نہ گھٹاؤ. اسی بدعت کی وجہ سے قوم شعیب غارت ہوئی. آیت 4 سے 6. قیامت کا نقشہ. کیا حق تلفیاں کرنے والے قیامت سے نہیں ڈرتے جس دن اپنے مربی کی عدالت کے کٹہرے میں کھڑے ہوں گے جس سے ان کی کوئی بات چھپی ہوئی نہیں ہوگی؟ کیا انہیں زندگی بعد الموت کا یقین نہیں؟
कयामत का दिन बड़ा हौलनाक हो शरबा और परेशान कुन है। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस दिन आधे आधे कानों तक पसीना पहुंच जाएगा। उस दिन इज्जत व जलाल वाले रहमान की अजमत के सामने सब कपकपाएंगे। कयामत के दिन सूरज एक या दो नेज़े ऊंचा होगा। उस वक्त उसकी तेज़ी का आलम इल्लामा वल हफीज़, हर शख्स अपने अपने अमलों के मुताबिक पसीने में गर्क होगा। कोई एड़ियों तक, कोई घुटनों तक, कोई कमर तक और कोई मुंह तक। धूप इस कदर तेज़ होगी कि खोपड़ी झन्ना उठेगी और हांडी की तरह खदबदाएगी। आयत 5। आपने उंगली रखकर बताया कि इस तरह पसीने की लगाम चढ़ी होगी, फिर इशारे से बताया कि बाज तो बिल्कुल ही गर्क होंगे। कल्ला इन्ना किताबल फुज्जारी लफी सिज्जीन आयत 7, वमा अदरा कमा सिज्जीन आयत 8, किताबु मरकूम आयत 9, वैलुयोम जिल्लिल मुकज्जिबीन आयत 10, अल्लज़ीना युकज्जिबून बियौमिद्दीन आयत 11, वमा युकज्जिबू बिही इल्ला कुल्लु मुअतदीन असीम आयत 12, इज़ा तुतला अलैह आयातुना काला असातीरुल अवलीन आयत 13, कल्ला बल राना अला कुलूबिहिम मा कानू यकसिबून आयत 14, कल्ला इन्नहुम अर्रब्बिहिम योम जिल लमहजूबून आयत 15, सुम्मा इन्नहुम लसालुल जहीम आयत 16, सुम्मा युकालु हाजल लजी कुंतुम बिही तुकज्जिबून आयत 17। तर्जुमा, वाकई बदों के आमाल नामे सिज्जीन में होंगे। जानते हो सिज्जीन क्या है? वो एक निशान वाले दफ्तर की जगह है। उस दिन झुठलाने वालों की बड़ी बुरी दुर्गत होगी। जो जजा का दिन झुठलाया करते थे, उसे वही झुठलाता है जो हद से गुजर जाने वाला मुजरिम हो। जब उसे हमारी आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो कहता है कि ये तो अगलों के अफसाने हैं, हरगिज़ नहीं, बल्कि उनके अमलों की वजह से उनके दिलों पर जंग चढ़ गया है। हरगिज़ नहीं, ये उस दिन अल्लाह के दीदार से रोक दिए जाएंगे, फिर जहन्नम में जाएंगे, फिर क्या जाएगा, यही है वो जिसे फिर कहा जाएगा, यही है वो जिसे तुम झुठलाया करते थे। ये था तर्जुमा आयत 7 से 17 का तफसीर। आयत 7, सिज्जीन, बुरों का ठिकाना सिज्जीन है, यानी आलम बरज़ख़ में उनकी रूहें सिज्जीन में, जो सातवें ज़मीन के नीचे से नीचे एक तंग व तारीक कैद खाना है, कयामत तक रहती हैं, और उसी जगह उनके आमाल नामे रख दिए जाते हैं। आयत 8, यानी सिज्जीन एक हौलनाक व दायमी कैद खाना है, जहाँ मुजरिम दर्दनाक अजाबों में मुब्तला रहते हैं। बरा बिन आज़िब वाली लंबी हदीस में गुजर चुका है कि हक ताला काफिर की रूह के बारे में फरमाता है कि उसका आमालनामा सिज्जीन में लिख लो। कहते हैं सिज्जीन सब्ज रंग की चट्टान या जहन्नम का गढ़ा है। हर ऊपर की जगह फराख और नीचे की जगह तंग होती है। सबसे ज़्यादा फराख जन्नतुल फिरदौस और सबसे ज़्यादा तंग सातवीं ज़मीन का दरमियानी मरकज़ है। चूँकि काफिरों का ठिकाना जहन्नम है, इसलिए जहन्नम सबसे नीचे है। सूरह 3 की आयत 5 में फरमाया, फिर हमने उसे सब सब नीचों से नीचा कर दिया।
सूरह फुरकान की आयत 13 में फरमाया, और जब वो जहन्नम की किसी तंग जगह हाथ पांव जकड़कर डाल दिए जाएंगे तो वहाँ मौत ही मौत पुकारेंगे। आयत 9, ये सिज्जीन की तारीफ नहीं बल्कि जो नतीजा दोज़खियों के लिए लिखा जा चुका है उसकी तफसीर है कि आखिरकार वो जहन्नम ही में पहुँच जाएंगे। तहरीर व तकदीर में कमी बेशी नामुमकिन है, यानी दोज़खियों का सिज्जीन में जाना हमारी तहरीर में पहले ही आ चुका है। आयत 10, जहन्नम का कैद खाना और उस वक्त अज़ाब पर अज़ाब, खराबी पर खराबी नहीं तो और क्या है। ये तो आलम बरज़ख़ का अज़ाब है और क़यामत के ज़िल्लत वाले अज़ाब अलग रहे। वैल की तफसीर गुजर चुकी है, यहाँ हलाकत मुराद है। एक हदीस में है, इसलिए उसके लिए वैल है जो झूठ बोलकर लोगों को हंसाए, उसके लिए वैल है, उसके लिए वैल है। वैल जहन्नम का एक ख़तरनाक कुआं भी है। आयत 11, चूँकि ये जजा के कायल न थे और इसे खिलाफ अकल कहकर टाल दिया करते थे, हालांकि अकल के ऐन मुताबिक है। आयत 12, क़यामत को कौन नहीं मानते, क़यामत के वही कायल नहीं जो हद से फरांगने वाले और बेशर्म व ढीठ हैं, हरामकारियों और बड़े बड़े गुनाहों से नहीं चूकते और झूठ वादा खिलाफी और गालियां बकने से नहीं शर्माते। आयत 13, कुरान को नहीं मानते, बदगुमानियां करते हैं और साफ कह देते हैं कि ये पहली किताबों से गढ़ लिया है। सूरह नहल की आयत 24 में फरमाया, जब उनसे पूछा जाता है कि तुम्हारे रब ने क्या उतारा तो कहते हैं ये तो पहलों के अफसाने हैं। सूरह फुरकान की आयत 5 में फरमाया, लोग कहते हैं कि ये अगलों के अफसाने हैं जो उन्हें सुबह और शाम लिखवाए जाते हैं। आयत 14, काफिरों के दिलों पर जंग छा गया है। नहीं नहीं, उनका ख्याल गलत है, बल्कि ये तो कलाम इलाही है, ये अल्लाह की अपने बंदे पर उतारी हुई वही है, लेकिन काफिरों के दिलों पर जंग छा गया है। उन पर बदामालियों ने पर्दे डाल दिए हैं और कसरत गुनाह ने स्याह बना दिया है। रहमत आलम सरसर ने फरमाया, गुनाह से दिल पर स्याह नुक्ता पड़ जाता है, फिर अगर तौबा कर ली जाए तो वो मिट जाता है, और अगर गुनाह पर गुनाह किए जाता है और अगर गुनाह पर गुनाह किया जाता है तो स्याही फैलती जाती है। यही बयान कल्लावर राना में है। आयत 15, दीदार वाली, गुनाहों का सिर्फ इतना ही बार नहीं कि इंसान तरह तरह के अजाब में मुब्तला हो जाए, बल्कि उसे अल्लाह का दीदार भी नसीब न होगा। मालूम हुआ कि क़यामत के दिन मुसलमानों को अल्लाह का दीदार होगा। सूरह क़यामत की आयत 22 और 23 में फरमाया, उस दिन बहुत से चेहरे शगुफ्ता होंगे और अपने रब को देख रहे होंगे। सही हदीसों से साबित है कि मोमिन क़यामत के मौक़िफ़ व जन्नत में दीदार बारी से मुशर्रफ होंगे। आयत 16-17, मुजरिम न सिर्फ दीदार से ही से महरूम होंगे बल्कि जहन्नम में भी झोंक दिए जाएंगे और उन्हें जेल करने के लिए खत व आवाज़ से कहा जाएगा कि यही वो जहन्नम है जिसे तुम दुनिया में झुठलाया करते थे। ये था सूरह मुतफ़िफ़ीन की आयत 1-17 का तर्जुमा और तफसीर जो भी आपने समाअत फरमाई। बारकल्लाहु लि वलकुम फिल क़ुरआनि अल-अज़ीम व नफ़अना इय्याकुम बिज़ातिज़ ज़िक्रिल हकीम।